बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, लेक्चर सीरीज़ स्टार्ट है हमारी पिछले वीक से, जिसमें कॉनिक सेक्शन के बारे में हमने मुख्तलिफ फैक्टर्स को डिस्कस किया है। कल जो हमारा लेक्चर था वो था स्टैंडर्ड फॉर्म्स ऑफ इलिप्स एंड देयर फैक्टर्स। तो पैराबोला के बारे में भी हम उसके डिस्कस कर लेते हैं। उसकी एक चीज़ रह गई थी, स्टैंडर्ड फॉर्म्स ऑफ पैराबोला एंड देयर फैक्टर्स। तो ये टेबल बना के आपको मैं पूरा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले स्टैंडर्ड इक्वेशंस। स्टैंडर्ड इक्वेशंस इसकी कल जो हमने डिस्कस किया उसमें इलिप्स की दो स्टैंडर्ड इक्वेशन थी, लेकिन पैराबोला की चार इक्वेशन होंगी। ये फर्स्ट आ जाएगी यहाँ पे, इसी तरह सेकंड, फिर इस तरह थर्ड एंड फोर्थ। सबसे पहली जो इक्वेशन बनती है इसकी वो बनती है y स्क्वायर इज इक्वल टू 4ax वेयर a इज ग्रेटर देन 0। इसी तरह y स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस 4ax, a ग्रेटर देन 0 ही है। इसी तरह x स्क्वायर इज इक्वल टू 4ay, a इज ग्रेटर देन 0, एंड लास्ट में है x स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस 4ay, a इज ग्रेटर देन 0। ठीक हो गया। अब हम बाकी डिस्कस करते हैं इसके बारे में। सबसे अगली चीज जो आती है इसमें वो आती है शेप्स। हम इसकी शेप्स देख लेते हैं किस टाइप की बनती है। सबसे पहले y स्क्वायर इज इक्वल टू 4ax। देखें इसमें दो वेरिएबल यूज हो रहे हैं, x और y। जब हमने पैराबोला को डिस्कस किया था तो मैंने आपको बताया था कि कैसे पता चलेगा कि ये लॉन्ग x एक्सिस बनेगा या लॉन्ग y एक्सिस बनेगा। इक्वेशन देखिए कैसे पता चलेगा। तो इसका ये है कि दोनों में से जो लीनियर होगा हम उस सिमत में एक्सिस को लेंगे। तो आपके सामने x लीनियर है और पॉजिटिव एक्सिस पे आ रहा है, तो इसकी शेप ये बनेगी। ये देखें, ये पॉजिटिव एक्सिस पे, ये इसका फोकस है यहाँ पे। इसको मैं लिख देता हूँ a0। जितने डिस्टेंस पे ये इसका वर्टेक्स होता है, यहाँ पे जितने डिस्टेंस पे ये, अपने डिस्टेंस पे ये इसकी डायरेक्ट्रिक्स लाइन आ जाएगी, x इज इक्वल टू a। इसी तरह दूसरी शेप देखते हैं। अब यहाँ पर नेगेटिव एक्सिस में आ रहा है, तो क्या होगा, ये आप इस सिमत में आ जाएगा ऐसे। यहाँ पे x एक्सिस नेगेटिव है, ये आपका फोकस आ गया, ये होता है माइनस a और 0। तो इतने ही सिमत में यहाँ पे आपकी डायरेक्ट्रिक्स लाइन आ जाएगी, x इज इक्वल टू, यहाँ पे ये माइनस a है, यहाँ पे ये प्लस a आ जाएगी। ठीक हो गया। अब इधर इस पे आते हैं। तीसरी इक्वेशन में देखें y लीनियर है, इट मींस कि अब आप अलोंग y एक्सिस डायग्राम बनाएंगे, लेकिन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव एक्सिस के साथ बनेगी ऐसे। ये पैराबोला की शेप बन रही है। ये इसका आ गया जी फोकस a0, और इतने ही सिमत में नीचे ये डायरेक्ट्रिक्स की लाइन आएगी, x इज इक्वल टू माइनस a, y इज इक्वल टू, सॉरी क्योंकि अब ये अलोंग y एक्सिस है तो y इज इक्वल टू माइनस a। अब आखिरी में ये देखें लीनियर y है लेकिन नेगेटिव एक्सिस में, ये ऐसे बनेगा। तो ये आपका फोकस आ गया माइनस 0 और माइनस a। यहाँ पे भी आप इसको भी ठीक कर लें क्योंकि लॉन्ग y एक्सिस है, तो यहाँ पे x कंपोनेंट 0 है और y कंपोनेंट होगा। इसी तरह ये इतनी डिस्टेंस पे यहाँ पे मैं डायरेक्ट्रिक्स लाइन लूंगा, ये y इज इक्वल टू प्लस a। ये आपकी चारों फॉर्म्स की शेप डिस्कस हो गई है। ठीक है। नेक्स्ट जो चीज आती है हमारे पास आगे है वर्टेक्स। वर्टेक्स में ये जो पॉइंट होता है बेसिकली ये वर्टेक्स होता है। ठीक है। तो वर्टेक्स में क्या आएगा, देखिए ये ओरिजिन को टच कर रहा है, ये भी ओरिजिन को टच कर रहा है, ये भी। तो वर्टेक्स सबका क्या आएगा जी, 0 0 आ जाएगा। इसका भी और इसका भी वर्टेक्स 0 0 आ जाएगा। अगली चीज है फोकस।
फोसाई या फोकस। फोकस में इधर देखें भाई, ये सामने आपके पास लिखा हुआ है फोकस, इसका आएगा A0, यहाँ पे आएगा -A0, लेकिन क्योंकि लॉन्ग एक्स एक्सिस है देखें y कंपोनेंट 0 है। अब ये लॉन्ग y एक्सिस है तो यहाँ पे x कंपोनेंट 0 होगा, ये एक a हो जाएगा और ये -a हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स, तो ये तो आपको शेप से ही नजर आ रहा है। अगर आपने शेप ठीक बनाई है तो सारे के सारे आंसर आपके पास शेप से आ जाएंगे। ये देखें ये इक्वेशन है, तो x इज इक्वल टू a, इसकी इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स है। x इज इक्वल टू -a, यहाँ पे x इज इक्वल टू +a हो जाएगी। इसी तरह यहाँ पे y इज इक्वल टू -a हो गया और यहाँ पे y इज इक्वल टू +a। नेक्स्ट जो चीज आती है हमारे पास इक्वेशन ऑफ एक्सिस। इक्वेशन ऑफ एक्स एक्सिस या इसको हम बोलते हैं एक्सिस। तो ये क्या होगी, वही चीज आप लीनियर फॉर्म में चेक करेंगे। लीनियर फॉर्म में चेक करेंगे तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ पे x लीनियर है y लीनियर नहीं है, तो ये along x एक्सिस बनेगा। along x एक्सिस का मतलब होता है y 0 है। यहाँ पे भी यही चीज है, along x एक्सिस बनेगा लेकिन नेगेटिव एक्सिस में बनेगा और y क्या होगा, 0 होगा। यहाँ पे लीनियर इन y है तो इसका मतलब ये है, ये बनेगा along y एक्सिस और x यहाँ पे 0 आ जाएगा। ये भी बनेगा along y एक्सिस लेकिन नेगेटिव एक्सिस में होगा और ये यहाँ पे x यहाँ पे भी 0 होगा। ठीक है जी। अब नेक्स्ट उसके बाद जो चीज आपने डिस्कस करनी है, ये मैं आपने डाल देता हूँ शेप्स वगैरह। इक्वेशन ऑफ लेंथ ऑफ लेटेस्ट रेक्टम, सबसे पहले लेंथ ऑफ लेटेस्ट रेक्टम। लेंथ ऑफ लेटेस्ट रेक्टम में क्योंकि ये देखो सबके साथ 4 4 आ रहा है, इसका मतलब है सब की लेंथ 4a है। प्लस माइनस बेशक आता है क्योंकि हमारे पास a पॉजिटिव है, सबके साथ मैंने कंडीशन लिखी हुई है। अच्छा, उसके बाद है एंड्स ऑफ लेटेस्ट रेक्टम। एंड्स ऑफ लेटेस्ट रेक्टम में क्या है जी, यहाँ पे x का कंपोनेंट a है और y ±2a लेटेस्ट रेक्टम में। डबल डिस्टेंस लेना है, उससे बड़ा होता है। इसी तरह यहाँ पे क्या आएगा -a, बल्कि इसमें भी a और ±a आ गया और -a और +-2a। अब इसकी बात आती है y एक्सिस पे। y एक्सिस पे 2a पहले आ जाएगा और ये a पॉजिटिव होगा, ये 2a पहले आ जाएगा, a नेगेटिव होगा। तो ये आपके सामने लेंथ ऑफ एंड पॉइंट ऑफ लेटेस्ट रेक्टम आ गई। अब जो नेक्स्ट है आपके पास इक्वेशन ऑफ लेटेस्ट रेक्टम। इक्वेशन ऑफ लेटेस्ट रेक्टम ये सेम उसी तरह ही है जिस तरह आपने ऊपर डिस्कस किया इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स को। इक्वेशन ऑफ लेटेस्ट रेक्टम में क्या आएगा, ये x = a यहाँ पे आ जाएगा, पॉजिटिव में पॉजिटिव आएगा, नेगेटिव में नेगेटिव आएगा। इसी तरह y = a और y = -a, उसमें साइन अपोजिट थे, पॉजिटिव में नेगेटिव इक्वेशन आती थी। एंड में आपके पास पैरामीट्रिक इक्वेशंस।
पैरामीट्रिक इक्वेशन के बारे में मैंने कल भी आपको बताया था, ऐसी इक्वेशन जो कि कॉनिक को जनरेट करें उसको पैरामीट्रिक इक्वेशन बोलते हैं। तो इसकी पैरामीट्रिक इक्वेशन आएगी a t² और 2at, और ये आएगा नेगेटिव एक्सिस पे है तो -at² 2at, और ये हो जाएगा 2at इंटू at², और लास्ट में आएगा जी -2at इंटू at²। तो ये आपके पास कुछ इसके फैक्टर्स थे स्टैंडर्ड फॉर्म्स से रिलेटेड, कुछ चीज़ें थी जो एमसीक्यूज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक और चीज़ थोड़ी बहुत डिस्कस कर लेते हैं इसमें कि अगर आपके पास मैंने सब में लिखा हुआ है कि a ग्रेटर देन 0, तो अगर मैं इसका साइन चेंज कर दूं तो फिर क्या फर्क पड़ेगा, कोई ये देख लेते हैं करके। ये देखें आपके पास आता है जी y² इज इक्वल टू 4ax, यहां पे ये कंडीशन है a इज ग्रेटर देन 0 या -4ax कर लेंगे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे a इज लेस देन 0 करता हूं तो बेसिकली ये क्या होगा, ये माइनस ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा +4ax हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ इसकी इक्वेशन आपके पास ऐसे बनती है, -4ax की ये बनती है, ये इसकी इक्वेशन है। लेकिन जो नया केस हमारे पास नेगेटिव लेने से आया है तो ये ऑपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ये अलोंग x एक्सिस लेने से, क्योंकि यहाँ पे लीनियर x में है तो ये ऐसे बनेगा, ये वर्टिकल स्काई होगा, ये फोकस आ गया इसका और ये डायरेक्ट्रिक्स लाइन आ गई। अब इसमें क्या होगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया तो साइन चेंज हो गई, साइन चेंज होने से ये पॉजिटिव एक्सिस पे चला गया। तो ये स्टूडेंट्स देखें आपने कि हमने कैसे दो लेक्चर के अंदर पैराबोला को हमने डिफाइन किया है। पहले लेक्चर में पैराबोला की इक्वेशन हमने फाइंड की थी और उसकी शेप्स डिस्कस की थी, इसमें हमने उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशंस और दूसरे फैक्टर सारे डिस्कस किए हैं। ए को ग्रेटर देन 0 या लेस देन 0 करने से क्या शेप में फर्क आता है वो आपने डिस्कस किया है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के साथ फिर हाजिर होंगे। थैंक यू सो मच।